हेलो गाइस, मैं हूं किशलय और आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल डेयर एक्सपेरिमेंट्स में। सो गाइस, कैंडल तो हम सब यूज करते हैं, पर क्या कभी आपने सोचा है अगर ठंडे पानी में खौलते हुए मोम को डालें तो क्या हो? सो गाइस, आज की वीडियो का टॉपिक है व्हाट हैपेंस इफ यू पुट बॉइलिंग वैक्स ऑन कोल्ड वाटर। सो विदाउट वेस्टिंग एनी मोर टाइम, लेट्स गेट स्टार्टेड। इस एक्सपेरिमेंट के लिए हमें चाहिए ठंडे पानी से भरा हुआ बर्तन और बॉइल्ड वैक्स। तो अब हम इसे गैस स्टोव पर अच्छी तरह से गर्म करेंगे। तो चलिए देखते हैं इसे ठंडे पानी पे डालते हैं क्या होता है। क्योंकि हमने इस एक्सपेरिमेंट में सिर्फ एक कैंडल का यूज किया था तो उतना मज़ा नहीं आया, सो इस बार हम 2 कैंडल का यूज कर रहे हैं। सो फाइनली गाइस, दोनों कैंडल बॉइल्ड हो चुके हैं। सो फ्रेंड्स, जैसा कि आपने देखा कितना भयानक रिएक्शन हुआ। सो फ्रेंड्स, इस एक्सपेरिमेंट को घर पे करने की कोशिश बिल्कुल ना करें। सो इस एक्सपेरिमेंट के लिए 1 लाइक तो बनता है। सो गाइस, जैसे कि आपने अभी वीडियो में देखा, खौलते हुए मोम को जब हम पानी में डालते हैं तो क्या होता है। सो इस एक्सपेरिमेंट को घर पे ट्राई करने की कोशिश बिल्कुल ना करें। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल डेयर एक्सपेरिमेंट्स को सब्सक्राइब कीजिए। तो फिर मिलते हैं डेयर एक्सपेरिमेंट के न्यू एपिसोड में। तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय।